Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum and welcome everybody. I am Dr. Amjad Ali and today I am going to deliver lecture number 28 for the course of Advances in Human Resource Development and Management. So first of all, let me give you the brief overview of the last lecture. That in lecture 27, what we did cover. So in that lecture, we discuss training environment. From some of the previous lecture, we have started our discussion on this implementation or delivery of training programs. We have in first two lectures, we have discussed different methods of delivering or different methods for conducting trainings. In that we have discussed classroom methods, we have discussed certain on-the-job methods, we have discussed certain computer-based methods. And after that, now we have completed with that discussion, we have discussed all of the methods available and we have discussed how to select those methods. Now we have to discuss some of the things that are particularly relevant to the conduction of the training. Within the training environment, within the training room, within that lecture, what we are to do as a trainer. So in the last lecture, in lecture 27, we have discussed on those issues. So in that lecture, we have discussed training environment. So in that lecture, we have discussed under this training environment, training room, humne discuss kiya is ek ideal training room ko kaise hona chahiye. It should be windowless, it should be soundproof, it should be without any distraction, कोई बाहर से उसमें light ना आए, उसमें internal heating या cooling का system हो, control system हो, heat या cool करने के लिए कमरे को, और इसमें fully equipped with audio video media हो, और remote controls लगे हो, so that you can operate it at any time, lighting आपने check करनी सारी चीजें. और then we have discussed furniture. Furniture हमने कहा है कि movable आपके पास chairs और tables हों, so that you can arrange that furniture in any setup. उसको किसी भी तरतीब में दे सकते हैं. और फिर हमने कहा कि इसमें tables जो हैं उसके खास dimension अगर आप कर सकें तो वो क्या लेके बहुत ही preferred है. हमने कहा कि 5 into 2.5 feet tables would be preferable because on one side of this table two people would be easily accommodated. अच्छा furniture में फिर हमने furniture setup discuss किया. Furniture setup में हमारे पास different arrangements थी for participants to take seats in different styles. अच्छा इसमें furniture setup ने हमने discuss किया जी एक circular style हो सकता है. Circular setup हमने discuss किया, फिर हमने इसमें semi-circle discuss किया, then we discussed here U-shaped design, then we have discussed classroom or theater style, classroom or theater style. So these were few of the possible furniture setups within any training room. और इसके अपने advantages, disadvantages थे कि for some styles we can have only one-way communication, some styles actually allow us to have two-way communication. किसी में फिर teams छोटी बन सकती हैं, किसी में teams नहीं बन सकती, किसी में trainees का आपस में communication face-to-face possible है, कहीं पे नहीं है. हमने देखना है इस setup की base में देखना है कि who is of prime importance, whether trainer is important or each and every person is important. So जो theatre style है या classroom style है तो उसमें important कौन है? Trainer. और जो आपका circular style है उसमें focus is equally divided, so each and every person is focused. अच्छा next we have discussed the characteristics of the trainer. Here we have discussed the knowledge, skill and attitudes of the trainer. नॉलेज हमने डिस्कस किया कि उसके पास सब्जेक्ट मैटर का नॉलेज होना चाहिए, उसके पास नॉलेज होना चाहिए ऑर्गेनाइजेशन का, उसके पास क्लासरूम इंस्ट्रक्शन
इंस्ट्रक्शंस जो है ना उसका नॉलेज, कैसे इंस्ट्रक्शन देनी है, फिर उसके पास डिफरेंट स्किल्स, इंटरपर्सनल स्किल्स होने चाहिए, टीम बिल्डिंग स्किल्स होने चाहिए, कम्युनिकेशन स्किल्स इज़ वेरी मच इंपॉर्टेंट, और सर्टन हमने एटीट्यूड डिस्कस किए. सो इन दैट लेक्चर वी हैव डिस्कस द करैक्टरिस्टिक्स ऑफ एन इफेक्टिव ट्रेनर. देन वी हैव डिस्कस सर्टन टेक्निक्स टू मेंटेन इंटरेस्ट. इंटरेस्ट को क्रिएट करने के लिए, डेवलप करने के लिए, मेंटेन करने के लिए हमने कुछ चीज़ें डिस्कस की. इसमें इंपॉर्टेंट था हमारे पास ही आइस ब्रेकर. So icebreaker is any activity that we actually conduct at the start of the training in order to have the attention of the participants and in order to give them an opportunity to relax or to give vent of their feelings. के सारी उनकी एंग्जाइटी जो स्ट्रेस है वो रिलीज करने के लिए. एंड इट इन ऑर्डर टू जनरेट एनर्जी विद इन द सेशन वी स्टार्टेड विद एन आइस ब्रेकर. कोई छोटी सी कोई गेम है, कोई एक्सरसाइज है, कोई छोटा सा कह ले के तरीका है जिससे सब ने अपनी इंट्रोडक्शन करवाने. आइस ब्रेकर से हम कहते हैं इसमें इंटरेस्ट ली जाती है सारे पार्टिसिपेंट्स की. इसमें पार्टिसिपेंट्स की जो स्ट्रेस है वो रिलीज की जाती है, एक एनर्जी जनरेट की जाती है, और इसको एज ए टूल यूज़ किया जाता है फॉर पीपल हु आर लेट कमर्स, के अगर वो लेट ज्वाइन करते हैं तो उनका कहीं पर कोई लॉस ना हो. अच्छा, आइस ब्रेकर्स के हम थ्रू कर सकते हैं. फिर ऑब्जेक्टिव्स, और जो भी हमारे ट्रेनिंग के ऑब्जेक्टिव्स होते हैं वो हम डिस्कस करके तो हम फोकस लेते हैं, इंटरेस्ट लेते हैं. फिर हमने यहाँ पे कुछ और चीज़ें डिस्कस की थी कि गेम्स एंड एक्सरसाइजेस, गेम्स वगैरह वो चीज़ें हम करते हैं इन ऑर्डर टू कीप इंटरेस्ट. यूज़ ऑफ ब्रेक्स ये बहुत इंपॉर्टेंट, बिकॉज आफ्टर 15 एंड 20 मिनट्स पीपल स्टार्ट लूजिंग इंटरेस्ट, उसके अटेंशन डाउन होने शुरू हो जाती है. सो उस सारे टेंशन को एक पेस पे लाने के लिए वी कैन इंट्रोड्यूस ब्रेक्स एट सर्टन रेगुलर इंटरवल्स. अच्छा, ये तो थी हमारी टेक्निक्स टू मेंटेन इंटरेस्ट. देन वी हैव डिस्कस सर्टन इम्प्लीमेंटेशन आइडियाज फॉर ट्रेनर्स, के एक्चुअली आपने जो इम्प्लीमेंट करनी है ट्रेनिंग तो उसमें कौन से इंपॉर्टेंट आइडियाज है. तो इसमें हमने डिस्कस किया था इम्प्लीमेंटेशन आइडियाज में कि आपने बहुत ही अच्छी तैयारी करनी है, प्रिपरेशन आपकी बहुत ही फिट किस्म की होनी चाहिए. प्रिपरेशन सारे अपने मटेरियल की, सारे रूम की, वहाँ पे जो फैसिलिटीज हैं, फर्नीचर है, लाइटिंग है, ऑडियो वीडियो इक्विपमेंट है, मल्टीमीडिया, हर चीज़ को आपने चेक करना है, प्रिपरेशन. फिर आपका फर्स्ट इम्प्रेशन इज वेरी मच इम्पॉर्टेंट. फर्स्ट इम्प्रेशन आपने स्टार्ट कैसे करनी है, आपने लोगों का इंट्रोडक्शन कैसे कराना है, आपने ट्रेनिंग के ऑब्जेक्टिव्स कैसे बताने हैं, ट्रेनिंग का सारा प्रोग्राम कैसे आपने कम्युनिकेट करना है. तो ये फर्स्ट इम्प्रेशन इम्पॉर्टेंट है. और फिर हमने डिस्कस की सर्टन टिप्स ऑन डीलिंग विद डिफरेंट ट्रेनीज. डिफरेंट ट्रेनीज हैं, ट्रेनीज के एक्चुअली कैटेगरीज होते हैं. कुछ लेट कमर्स होते हैं, कुछ प्रॉब्लम किस्म के पार्टिसिपेंट्स होते हैं, कुछ कॉमेडियन होते हैं, कुछ डिफिकल्ट पार्टिसिपेंट्स होते हैं, लेजी पार्टिसिपेंट्स होते हैं. तो इनको हम कैसे, क्वाइट पार्टिसिपेंट्स होते हैं. तो हमने तीन चीज़ें डिस्कस की, क्वाइट पार्टिसिपेंट्स हमने डिस्कस किए, लेट कमर्स हमने डिस्कस किए, और इसमें हमने डिस्कस किए कॉमेडियंस. तो इनको हम कैसे ट्रीट करते हैं, कैसे इनके साथ हम इफेक्टिवली डील करते हैं, सो दैट दे कैन बी अ सपोर्टिव पार्ट ऑफ एंटायर ट्रेनिंग सेशन. अच्छा, इसमें हमने कहा कि जी जो क्वाइट हैं तो इनके साथ आपने क्या करना है, जो कहीं भी नहीं बोलते तो उनके साथ आपने क्या करना है. वेल, एन इम्पॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव ऑफ एनी ट्रेनिंग इज टू हैव पार्टिसिपेशन, इक्वल पार्टिसिपेशन फ्रॉम ऑल ऑफ द पार्टिसिपेंट्स. तो इसमें अगर कोई नहीं बोल रहा तो आपने उसे ट्रेनिंग में लेके आना. तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, स्मॉल ग्रुप्स बना सकते हैं. अच्छा, फिर भी कोई नहीं बोल रहा, फिर आप क्या करेंगे कि जी नाउ हर ग्रुप में एक लीडर हो जाएगा, ग्रुप लीडर या टीम लीडर होगा. फिर आपने क्या करना, उस टीम लीडर को रोटेट करना शुरू कर दें कि जी ने अब इसने कर लिया प्रेजेंट, अब ये बंदा प्रेजेंट करेगा, ये बंदा फीडबैक देगा, ये बंदा कमेंट करेगा. ठीक है ना, आपने उनकी टर्न्स को रोटेट करना शुरू कर दें, सो दैट ईच एंड एवरी पर्सन हैज एन इक्वल से, इक्वल पार्टिसिपेशन विद इन दिस ट्रेनिंग सेशन. अच्छा, अगर तब भी कोई पार्टिसिपेट नहीं करना, फिर आपने फोर्स नहीं करना, हो सकता है उसी का कोई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो, बहुत ही ज़्यादा कुछ शाय हो सकता है. अच्छा, फिर कुछ होते हैं कुछ डोमिनेटिंग होते हैं, कुछ
पार्टिसिपेंट्स वो डोमिनेटिंग बहुत ज़्यादा टॉकेटिव, आपने इसको कैसे ट्रीट करना है, क्वाइट भी प्रॉब्लम है लेकिन डोमिनेटिंग उससे भी ज़्यादा बड़ा प्रॉब्लम है टॉकेटिव, बिकॉज दे एक्चुअली वेस्ट द टाइम ऑफ अदर पीपल बिकॉज ऑफ देयर इररेलेवेंट डिस्कशन. उनके पास हर क्वेश्चन का आंसर होता है, हर जगह के हर कहले के टॉपिक पे उसके पास एग्जाम्पल होती है, हर जगह पे उनको कोई ना कोई चीज़ याद हो रही, तो बहुत ज़्यादा वो पार्टिसिपेट करते हैं. तो आपने क्या करना है इन ऑर्डर टू फिर इसका एक ये भी इसका कह लेके डिसएडवांटेज है कि इन ट्रेनर से अटेंशन जो हट के चली जाती है उस पर्टिकुलर टॉकेटिव पर्सन पे, और उसकी जो पार्टिसिपेशन है वो लाजमी नहीं है कि वो सारी रेलिवेंट हो, अक्सर जो ज़्यादा बोलते हैं इररेलीवेंट बोलते हैं. तो आपने उस जो डोमिनेट टॉकेटिव पर्सन है उसे आपने डाउन करना है, उसको आप कम अटेंशन दें, उसके पॉइंट्स को आप ज़्यादा डिस्कस ना करें, या नहीं पॉसिबल तो उसे आप सेपरेट उसके साथ कलेक्ट डिस्कस करें कि यू शुड नॉट बी पार्टिसिपेटिंग टू अ ग्रेटर एक्सटेंस बिकॉज इट्स गोइंग टू वेस्ट अ टाइम ऑफ द ट्रेनिंग. यहाँ पे हमने कुछ और डिस्कस की थी कि कॉमेडियन कुछ पार्टिसिपेंट्स होते हैं कॉमेडियंस, उनके पास हर टॉपिक हर बात पे कोई ना कोई जोक कोई ना कोई ऐसी चीज़ होती है. सो एट टाइम्स इट मे वर्क बिकॉज दे आर एबल टू क्रिएट लाफ्टर फॉर द ट्रेनिंग सेशन, बट एट टाइम्स इट मे बी ऑफेंसिव फॉर रेस्ट ऑफ द पीपल बिकॉज इट मे हिट और इट मे टारगेट सर्टन पर्सन आर सर्टन ग्रुप. तो आपने इस कॉमेडियन टाइप की पर्सनैलिटी को भी ज़रा कंट्रोल करना है, और इनको आप पर्टिकुलरली सेपरेट जाके डिस्कस कर सकते हैं कि देखें इससे कुछ लोग ऑफेंड होते हैं, आपके जो बहुत ज़्यादा जोक्स हैं वो रेलेवेंट नहीं हैं, और एट टाइम्स दे आर ऑफेंसिव फॉर सर्टन पीपल. दिस वॉज समथिंग अबाउट द लास्ट लेक्चर, वी हैव आई हैव समराइज फॉर यू द लास्ट लेक्चर 29. वी आर गोइंग टू स्टार्ट लेक्चर 28. So coming to the objectives of lecture 28, we are to discuss here payoff of training. Then we would be discussing why certain HRD programs fail to add value to the organization at any level. Then we would be discussing HRD, we would be having an overview of HRD process model. Ye hum bar bar show kar rahe hain HRD process model, yahan pe main show karunga again. Then we are to discuss effectiveness of any training program. What is effectiveness and what is effectiveness of a training program? HRD evaluation है ये क्या चीज़ है, purposes of evaluation क्या है, क्या क्या होते हैं, what are the models and frameworks of evaluation? This is a crux, our main topic of this discussion. Then at the end we would be comparing certain evaluation frameworks. So this is this lecture, this slide shows the contents of lecture 28. Now we are to start with this lecture. So starting with this payoff of training. So training actually produces very positive results. We can see within organizations that have heavy use of extensive use of training or HRD efforts. So we can see certain productivity improvements that organizations that go for trainings, they show improved productivity results. Employee productivity unki improve hoti hai. They may show quality enhancement. Unki product quality enhance hoti hai. They may go for cost reductions. Then they may have some time savings. Time save hota hai unka kisi bhi ek process ko karne ke liye dusri organization zyada time lega, aur jo training karti hai us particular area mein that organization can save time on the part of its employees to perform any activity or any task. Then this training may result in increased customer satisfaction se enhance hoti hai, and it may improve certain work habits for the employees who have been trained, and it may go for the building of skills of employees. So these are few of the payoffs of training. Now ye sare payoff and training ke hum dekhte hain ki ji ye sare payoffs hain to realize kyun nahi hote, ye kyun cheeze result kyun nahi is tarah nikalte, inke outcomes kyun nahi nikalte. So here question is, why do HRD programs fail to add value?
So we can see that these programs fail to add value because they are not linked to problems. So actual problem ke saath link nahi kiya jata, kisi aur cheez ke symptom ke saath link kar diya jata. Unke jo real problems hain, jo real issues hain, unko address nahi kiya jata, koi aur cheez ko address kar diya jata hai. ठीक है, हो सकता है उसका एबिलिटी का मसला है तो मोटिवेशन की ट्रेनिंग दी, मोटिवेशन का मसला है तो एबिलिटी की ट्रेनिंग दी जा रही है. ठीक है ना, तो एग्जैक्ट जो चीज़ है उसे नहीं हिट किया जा रहा, उससे नहीं एड्रेस किया जा रहा, किसी और चीज़ को जो सरफेस करती है उसे कह रहे ये जी प्रॉब्लम है. वेल एक्चुअली दिस इज नॉट अ प्रॉब्लम, वो हो सकता है उसका सिम्टम हो. तो हम बार बार क्या सिम्टम को ट्रीट करने की कोशिश करते हैं, हम प्रॉब्लम की तरफ नहीं जाते. जैसे फीवर में तो उसकी काज कुछ और होगी लेकिन उसकी सिम्टम होगी टेम्परेचर राइज करता है. तो आप अगर टेम्परेचर राइज करने को कंट्रोल करना शुरू हो जाएं तो वो तो फॉर पर्टिकुलर टाइम, ठीक है, उस वक्त के लिए तो हो सकता है लेकिन परमानेंट वो नहीं हो सकता. उसके लिए आपको रीज़न तलाश करनी पड़ेगी. यही केस है हमारे एच आर डी प्रोग्राम के साथ, दे आर नॉट लिंक टू प्रॉब्लम रादर देन दे आर बेस्ड ऑन सिम्टम्स. Well, these HRD programs create only awareness. They do not create competence. Simple, उसको declarative knowledge खा दिया जाता है, procedural knowledge पे नहीं जाते, या procedural knowledge पे चले जाते उनकी skill नहीं बनाया जाता, skill बनाया जाता उनकी competencies नहीं develop की जाती. एक्चुअली हम उसको सिर्फ यही बताते हैं कि आपने करना क्या है, ठीक है, ये क्या चीज़ है, लीडरशिप क्या है, कॉन्फ्लिक्ट क्या है, कॉन्फ्लिक्ट कैसे मैनेज. हम उसको एग्जैक्ट ट्रेन नहीं कराते, उसको प्रैक्टिस नहीं कराते, हम सिंपल उसको बता देते हैं कि ये लीडरशिप है, ये कम्युनिकेशन है, ये मैनेजमेंट है, ये सिर्फ चीज़ें हम उनको बता देते हैं, उनको उस चीज़ पे ट्रेन नहीं करते, उनको उनकी कॉम्पिटेंसीज नहीं बिल्ड करते हम उनके. अनदर इम्पॉर्टेंट रीज़न फॉर द फेलियर ऑफ दीज प्रोग्राम्स इज दैट दे फोकस ऑन इंडिविजुअल नॉट ऑन बिजनेस यूनिट्स. सो उसका फोकस जब इंडिविजुअल हो गया, ठीक है ना, इंडिविजुअल्स को अक्सर हम ट्रेन कर रहे हैं, हम प्रॉब्लम्स बिजनेस यूनिट्स के नहीं देख रहे हैं, प्रॉब्लम्स देख रहे हैं इंडिविजुअल्स के. सो द मोमेंट वी आर फोकसिंग ओनली ऑन इंडिविजुअल्स एंड वी आर फॉरगोइंग द प्रॉब्लम्स दैट आर टू बी डेल्ट एट बिजनेस यूनिट लेवल, देन वी कुड नॉट बी एबल टू प्रोड्यूस एनी टेंजिबल रिजल्ट्स. फिर उसके रिजल्ट निकलेंगे सिंपल, हम एम्प्लॉयज को डिफरेंट एरियाज में ट्रेन करते जाएंगे. Then we may link attendance within these training sessions on the basis of certain irrelevant factors. के जी आपकी promotion है, आपके next scale में इस जाना है तो ये आपने करना है, ये चीज़ है तो ये चीज़ है. आप इस तरह different चीज़ें link करते, उसकी need के साथ नहीं link करते. ये कभी नहीं कहा जाता है कि जी यू आर लैकिंग विद इन दिस एरिया. सिंपल यही होता है रैशनल के योर प्रमोशन इज लिंक्ड विद दिस ट्रेनिंग, योर सैलरी इंक्रीमेंट इज लिंक्ड विद दिस ट्रेनिंग. सिंपल ये चीज़ें कर दी जाती हैं और उसकी जो नीड है उसे नहीं लिंक किया जाता उसके साथ. किसी को भी इस कंडीशन पे नहीं किसी भी ट्रेनिंग सेशन में भेजा जाता कि जी ये आपकी नीड है, सिर्फ ये कि आपने आपकी प्रमोशन इस पर बेस कर रही है. सो वी मे नॉट सी द रिजल्ट. वेल दीज प्रोग्राम्स आर नॉट रियलिटी बेस्ड. ठीक है, सो हेयर वी हैव सीन दैट व्हाट आर द काजेस फॉर दीज एच आर डी प्रोग्राम्स बी फेल्ड इन टर्म्स ऑफ एडिंग वैल्यू टू द ऑर्गेनाइजेशन. नाउ बिफोर वी आर गोइंग टू एवेल्युएट दीज एच आर डी प्रोग्राम्स, एवेल्युएशन किस बेस पे होगी, उसकी इफेक्टिवनेस की बेस पे. ठीक है ना, और इफेक्टिवनेस क्या है, इट्स अ रिलेटिव टर्म. और इफेक्टिवनेस कैसे डिटरमिन होगी, इफेक्टिवनेस इज डिटरमिन्ड विद रिस्पेक्ट टू द अचीवमेंट ऑफ अ गोल आर सेट ऑफ गोल्स. सो और फिर एच आर डी प्रोग्राम की इफेक्टिवनेस कैसे डिटरमिन होगी, एच आर डी प्रोग्राम इफेक्टिवनेस मस्ट बी डिटरमिन्ड इन टर्म्स ऑफ अचीविंग इट्स इंटेंडेड पर्पज आर पर्पजेज. सो इन ऑर्डर टू डिटरमिन दीज इफेक्टिवनेस, so we are to actually compare it with the objectives or purposes of this particular training. उसके जो भी objectives हमने identify किए थे at the start of the training, हमने उसके साथ उसको compare करने के जी to how much extent this training is able to achieve its set objectives. तो objectives हमने क्या set किए थे कि जी to impart knowledge to employees, participants, to build their skills in particular area, to develop their competencies in this area, और उसका हमने time set किया, उसका हमने budget set किया. These were different objectives of any training session.
अब हमने देखना है कि हाउ मच एक्सटेंड दिस पर्टिकुलर ट्रेनिंग सेशन हैज अचीव्ड इट्स ऑब्जेक्टिव. तो ये क्या उसकी इफेक्टिवनेस है, इट्स रिलेटिव टर्म. तो किससे के साथ रिलेटिव है, जो उसके स्टार्ट में हमने ऑब्जेक्टिव सेट किए थे. Well, we can see that in HRD, our training program can be effective in meeting some goals and ineffective in meeting certain other goals. तो ये हो सकता है किसी भी प्रोग्राम के लिए कि वो एक क्या लेके कुछ गोल्स अचीव कर ले और कुछ गोल्स मिस कर जाए. फॉर एग्जाम्पल, अ प्रोग्राम इज एबल टू मीट इट्स बजट गोल, इट्स कंप्लीटेड विद इन द लिमिटेड बजट और विद इन द गिवन टाइम स्पैन, लेकिन उसके एग्जैक्ट रिजल्ट्स क्या अचीव हुए हैं, वेदर द पार्टिसिपेंट्स हैव लर्न द स्किल दैट हैव बीन एक्चुअली प्रपोज्ड. तो उस टाइम पे जो स्किल्स या कॉम्पिटेंसी या एटीट्यूड्स हमने चेंज करने थे, क्या वो एक्चुअली अराइज हुए, या हमने कहा कि बाय दिस ट्रेनिंग सेशन वी आर टू इम्प्रूव द क्वालिटी रेटिंग फॉर आवर ऑर्गेनाइजेशन, हमारी प्रोडक्ट की जो क्वालिटी है उसकी रेटिंग हमने एनहांस करानी है. तो क्या ये सारी चीज़ें रियलाइज हुई? तो हो सकता है बजट तो आपने अचीव कर लिया, उस वो ऑब्जेक्टिव फुलफिल हो, लेकिन वो आपके ऑब्जेक्टिव्स मीट नहीं हुए जो आपने लर्निंग के ऑब्जेक्टिव सेट किए थे. और ये भी हो सकता है आपने लर्निंग ऑब्जेक्टिव अचीव कर लिया और यू फेल टू मीट दीज बजट आर टाइम ऑब्जेक्टिव्स, आप लेट हो गए अपने टाइम से या आप अपने बजट से ज़्यादा चले गए हैं. So this was something about effectiveness. Well, now we are to discuss this HRD evaluation. Evaluation किस बेस पे करनी है? हमने effectiveness की बेस पे करनी है, इसलिए हमने पहले effectiveness को discuss कर लिया. अब HRD evaluation क्या है? This is a systematic collection of descriptive and judgmental information. ठीक है, इसमें हमने क्या करते हैं, कलेक्ट करते हैं डिस्क्रिप्टिव एंड जजमेंटल इंफॉर्मेशन दैट आर नेसेसरी टू मेक इफेक्टिव ट्रेनिंग डिसीजन. अब हम किस लिए करते हैं, वो वाली चीजें कलेक्ट करनी है दैट आर नेसेसरी टू मेक इफेक्टिव ट्रेनिंग डिसीजंस. ट्रेनिंग डिसीजंस किस टर्म्स में, किस एरिया में, फॉर द सिलेक्शन, ठीक है ना, अडॉप्शन, वैल्यू एंड मॉडिफिकेशन ऑफ वेरियस इंस्ट्रक्शनल एक्टिविटीज. जो हमारे डिफरेंट ट्रेनिंग सेशन, ट्रेनिंग प्रोग्राम्स, ट्रेनिंग इंटरवेंशंस हैं, HRD के प्रोग्राम्स हैं, और उनमें से हम किस को सिलेक्ट करना है, किस को अडॉप्ट करना है, ठीक है ना, उसको हम रेगुलर एक्टिविटी बनाना है, किसकी वैल्यू कितनी है और किस में हमने मॉडिफिकेशन करनी है, ठीक है ना, HRD प्रोग्राम्स में. हम ये डिसीजंस करने के लिए हम क्या करते हैं, इसमें सिस्टमेटिक कलेक्शन करते हैं डाटा का, ठीक है ना. और इसमें डाटा क्या है, इट्स ऑफ टू टाइप. डाटा कलेक्शन हमने करने दो तरह की करनी है, एक हमने करना है डिस्क्रिप्टिव डाटा करना है और एक हमने करना है जजमेंटल डाटा करना है. कलेक्ट डिस्क्रिप्टिव और जजमेंटल डाटा हमने कलेक्ट करना है. डिस्क्रिप्टिव डाटा सिंपली डिस्क्राइब अ सिचुएशन विद इन दिस ट्रेनिंग सेशन, द प्रेजेंस आर द पार्टिसिपेशन ऑफ मैनेजेरियल लेवल एम्प्लॉइज वॉज 25%. सो दिस इज डिस्क्रिप्टिव इंफॉर्मेशन. जजमेंटल इंफॉर्मेशन क्या है, द ट्रेनिंग सेशन दैट वी रन दिस ईयर आर मोर इफेक्टिव देन द ट्रेनिंग सेशन दैट वर हेल्ड इन प्रीवियस ईयर. तो एक जगह पे सिंपली हम सिचुएशन डिस्क्राइब करते हैं कि जी इसमें इतनी पार्टिसिपेशन है लोगों की. एक जब हम अपनी ओपिनियन देते हैं बेस्ड अपॉन सर्टन फैक्ट्स, ठीक है ना, कि इस साल जो हमारे ट्रेनिंग सेशन हैं वो ज़्यादा इफेक्टिव हैं एज कम्पेयर टू द लास्ट ईयर ट्रेनिंग सेशन. सो हेयर दिस HRD evaluation इज अ सिस्टमेटिक कलेक्शन ऑफ डिस्क्रिप्टिव एंड जजमेंटल इंफॉर्मेशन. और इसमें ये डाटा है, इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, जी सिस्टमेटिक कलेक्शन है. हमने सारी चीज़ें प्रॉपर क्या लेकिन प्रॉपर एक सीक्वेंस में करनी है, प्रॉपर ऑर्डर में होना चाहिए और ये ऑर्डर प्री डिटरमिन्ड होता है. सिस्टमेटिक कलेक्शन है, हम पहले से सारी चीज़ें डिफाइन करके बैठे हैं कि इधर वी आर गोइंग टू कंडक्ट इंटरव्यूज करने हैं, क्वेश्चन करने हैं, किन से लेना है डाटा, कितने लोगों से लेना है, ईच एंड एवरी थिंग इज प्री डिटरमिन्ड. इट इज सिस्टमेटिक कलेक्शन, इट्स नॉट हैपहैजर्ड, इट्स नॉट अनप्लान्ड, ठीक है, इट्स नॉट रैंडम, इट्स सिस्टमैटिक.
ठीक है ना, हर चीज़ हमने डिटेल में चीज़ें डिस्क्राइब की, इस तरह चीज़ें होंगी, और इसमें डाटा डिस्क्रिप्टिव भी कलेक्ट होगा और जजमेंटल भी कलेक्ट होगा. और फिर हम ये किस लिए करते हैं, इन ऑर्डर टू सपोर्ट इफेक्टिव डिसीजन मेकिंग इन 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 टर्म्स ऑफ सिलेक्शन, अडॉप्शन, वैल्यू एंड मॉडिफिकेशन ऑफ वेरियस इंस्ट्रक्शनल एक्टिविटीज. जो HRD की एक्टिविटीज़ हैं उसकी सिलेक्शन, अडॉप्शन, वैल्यू और मॉडिफिकेशन के लिए हम HRD इवेल्यूशन करते हैं. सो दिस वॉज द डेफिनेशन ऑफ HRD इवेल्यूशन. नाउ वट इज HRD इवेल्यूशन? इट इज एक्चुअली अ क्वेश्चन दैट आर वी ट्रेनिंग, ठीक है ना. तो हम अगर इस क्वेश्चन फॉर्म में लेके आए HRD इवेल्यूशन को, सो दिस इज अ क्वेश्चन दैट आर वी ट्रेनिंग द राइट पीपल, ठीक है ना, के द पीपल हु आर बीइंग सेंट टू एनी ट्रेनिंग सेशन आर द राइट वन, दे आर रिक्वायर्ड टू बी ट्रेन इन दैट एरिया. तो क्या हम राइट लोगों को ट्रेन कर रहे हैं, राइट स्टाफ, क्या हम उनको जो हमने ट्रेनिंग प्रोग्राम पे जिसमें, क्या उनके लिए रेलेवेंट है, ठीक है ना. अकाउंटिंग वालों को हमने अकाउंटिंग सिखानी है, क्या उनको कस्टमर सेटिस्फेक्शन सिखानी है, ठीक है ना. क्या हमने सेल्स को सेल्स सिखानी है या हमने उनको इन्वेंट्री मैनेजमेंट सिखानी, किस चीज़ को हम ट्रेन करना है. सो ट्रेनिंग द राइट पीपल, द राइट स्टाफ, द राइट वे, ठीक है ना. तो उसके हम ये डिज़ाइन में और इम्प्लीमेंटेशन में डिफरेंट मेथड्स पढ़े ना, तो हम क्या राइट वे में कर रहे हैं, उनके साथ हमारी अप्रोच क्या राइट है, या हमने अप्रोच कोई इररेलेवेंट ले आया जो कहले के जो कंसिस्टेंट ही नहीं है. जैसे हमने कहा कि इफ़ वी आर टू इम्पार्ट सर्टन इंटरपर्सनल स्किल्स टू पार्टिसिपेंट, तो वो क्या रोल प्ले से करने हैं, ठीक है ना. और ये हम बिहेवियर मॉडलिंग से कर सकते हैं, और इसके लिए सूटेबल क्या है, ये कंप्यूटर बेस्ड मेथड सूटेबल नहीं है, और इसके लिए क्लासरूम मेथड वो भी कम सूटेबल है. तो क्या हम वो राइट वे में ट्रेन कर रहे हैं विद द राइट मटेरियल्स, के जो हम उनको लेसन्स और जो हम उनको हैंडआउट्स मटेरियल दे रहे हैं, जो हम उनको स्लाइड्स दे रहे हैं, क्या वो दैट हैव बीन प्रिपेयर्ड बाय गोइंग थ्रू अ वेरी डीप थिंकिंग. क्या हम उनको बहुत ही कहले के रेलिवेंट चीज़ें करवा रहे हैं या हम इररेलीवेंट चीज़ें करवा रहे हैं. एंड आर दिस ट्रेनिंग बींग रन एट द राइट टाइम, ठीक है ना. तो ये तो नहीं है कि हम गलत टाइम पे दे रहे हैं. सो दिस HRD इवेल्यूशन कैन बी टेकन इन टर्म्स ऑफ दिस क्वेश्चन, आर वी ट्रेनिंग द राइट पीपल, द राइट स्टाफ, द राइट वे, विद द राइट मटीरियल्स एट द राइट टाइम. सो दिस वॉज समथिंग अबाउट HRD इवेल्यूशन. नाउ हियर वी आर टू सी वॉट आर द पर्पजेज ऑफ इवेल्यूशन, इवेल्यूशन के पर्पजेज क्या है. So, few of the purposes of evaluation here we may discuss, then to determine whether the program is meeting the intended objective. So, हमने ये पहले तो determine करने के इसके objectives, जो intended objectives हैं वो achieve हो रहे हैं कि नहीं हो रहे. It's very much important. We should be sure, we should be confident that what's your training session we are running, it is achieving its intended objective, uske objectives achieve ho rahe hain. Then we are to identify the strengths and weaknesses of each of any training session, uski strengths kya hai kisi bhi training session ki aur uski weaknesses kya hai, ye iska purpose hai. Then we are to determine the cost and benefit ratio, isme cost kya hai aur iski बेनिफिट क्या है, उसकी हम रेशियो डिटरमिन करते हैं. इस HR एक पर्पज उसका HRD वैल्यूएशन क्या है, टू आइडेंटिफाई हु बेनिफिटेड मोस्ट आर लीस्ट. तो इसमें हम किसी भी ट्रेनिंग सेशन में एम्प्लाइज वर्कर लोअर लेवल के एम्प्लाइज हम कर सकते हैं, मैनेजर सेंड कर सकते हैं और एग्जेक्टिव सेंड कर सकते हैं. इसमें फिर क्लरिकल स्टाफ है, सेक्रेटेरियल स्टाफ है. तो actually we have sent various type, various categories of employees within a particular training session. So this HRD evaluation would let us know that who are the participants who have the most benefit and the least benefit, so that we can make proper selection for the participants for certain future training program. So hum ye bhi kar sakte hain, iske ek purpose ye bhi hai to determine future participant, aur wo ye isse aayega jo previous point hai na, ये आपको इस चीज में लीड करेगा, टू डिटरमिन फ्यूचर पार्टिसिपेंट्स फॉर फ्यूचर ट्रेनिंग सेशंस. देन अनदर इंपॉर्टेंट पर्पस ऑफ
HRD evaluation is to provide information for improving HRD program. So by evaluating HRD programs, और उसका जो results हैं वो क्या है, that would be used for the improvement of a current HRD programs. उस जो हम run कर रहे हैं, अब हमने run किया उसके evaluation, इस evaluation के बेस जब next time इसे run करेंगे, so we may improve this program. In this way, we may gather marketing information and we can actually improve our marketing of HRD programs. HRD programs की marketing होती है. कोई भी अगर आप training session arrange करते हैं, तो इसको different organization में इस information का disseminate करते हैं. You invite different people to participate within this training session because it's relevant to them. तो उनकी participation को एनहांस करने के लिए हम ये वैल्यूएशन करते हैं और उसमें हम रिजल्ट शो करेंगे कि जी वी द पार्टिसिपेंट्स कुड लर्न दीज स्किल्स आर वी कैन शो दैट द ऑर्गेनाइजेशन दैट हैव एक्चुअली रन विद दिस पर्टिकुलर ट्रेनिंग सेशन हैव बेनिफिटेड इन दिस एरिया कि उनकी क्वालिटी प्रोडक्ट क्वालिटी इंप्रूव हुई है, उनकी कस्टमर सेटिस्फेक्शन इंप्रूव हुई है, उनकी कस्टमर कंप्लेंट रिड्यूस हुई है. तो डिफरेंट वेज में हम शो कर सकते हैं वैल्यूएशन के रिजल्ट्स और फिर द फ्यूचर ट्रेनिंग प्रोग्राम. उसी प्रोग्राम वैल्यूएशन के जो रिजल्ट्स हैं नेक्स्ट टाइम जब ऑफर करेंगे तो उन रिजल्ट्स को वहां पे आप मार्केट करें एज सेलियंट फीचर्स. देन बाय कंडक्टिंग दीज एचआरडी वैल्यूएशन वी कैन एस्टैब्लिश अ मैनेजमेंट डेटाबेस थ्रू विच आवर मैनेजर्स कैन टेक डिसीजन विद रिस्पेक्ट टू एचआरडी इंटरवेंशंस. एचआरडी के जो हमने प्रोग्राम्स इंट्रोड्यूस करवाने हैं तो उसके लिए हम एक डेटाबेस बना सकते हैं कि कौन सा प्रोग्राम उसके क्या फीचर्स हैं, क्या उसकी स्ट्रेंथ्स हैं, क्या उसके रिजल्ट्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, ठीक है, किस किस्म के उसके पार्टिसिपेंट्स. सो हम एक डेटाबेस बना सकते हैं सो दैट वी कैन मेक यूज ऑफ दिस डेटाबेस इन सर्टन फ्यूचर एचआरडी प्रोग्राम्स. दीज आर पर्पसेस ऑफ एचआरडी वैल्यूएशन. Now benefits of HRD evaluation क्या है जी, better and more informed decision making हमारी ज़्यादा अच्छी हो जाती है. We would be able to know whether HRD is a revenue contributor or a revenue user because इसके ऊपर हमेशा ये कलेक्ट objection होती है कि जी आप तो हमेशा revenue use करते consume करते, you are not able to generate revenue. So by going through this HRD evaluation you are to show the strength of HRD. ठीक है ना, बाकी जितने भी मार्केटिंग है वो अपना शो करेंगे कि जी हमारे मार्केट शेयर ज्यादा हो गया, हमारी प्रोडक्ट क्वालिटी ज्यादा होगी, हमारे कस्टमर कंप्लेंट्स कम होगी, हमारी ऑनलाइन ऑन टाइम डिलीवरी वो इंप्रूव होगी. डिफरेंट उनके क्या लगे मेट्रिक्स है थ्रू विच दे कैन शो देयर परफॉर्मेंस. इस तरह फाइनेंस वाले अपनी प्रॉफिटेबिलिटी को शो करके दिखा सकते हैं परफॉर्मेंस, प्रोडक्शन वाले अपनी प्रोडक्शन रेट्स को कितने लास्ट ईयर क्या हमारे प्रोडक्शन अब क्या प्रोडक्शन है. इस हर डिपार्टमेंट अपनी शो कर सकता है परफॉर्मेंस. हाउ दिस एचआरडी डिपार्टमेंट इज एबल टू शो इट्स परफॉर्मेंस, सो इट्स ओनली पॉसिबल थ्रू कंडक्टिंग एचआरडी वैल्यूएशन. सो यू कैन शो हेयर दैट वेदर एचआरडी इज अ रेवेन्यू कंट्रीब्यूटर आर अ रेवेन्यू यूजर. सो द एचआरडी वैल्यूएशन वुड develop credibility with the top management and other managers. So once you have you are able to show the value of HRD program, then it would be developing credibility with the top management. Well, these HRD evaluation would make evident benefits of HRD to all of the employees. Sabko fir pata chal jayega ki iski actual purpose kya hai. अच्छा, हम देखते हैं कि ये कब कब की जाती है एचआरडी वैल्यूएशन. हाउ ऑफन आर एचआरडी वैल्यूएशन कंडक्टेड, इट्स नॉट ऑफनली कंडक्टेड, इट्स ओनली फ्रीक्वेंटली कंडक्टेड एंड पर्टिकुलरली एट द एंड ऑफ द कोर्स. एट द एंड ऑफ द कोर्स क्या होता है, पार्टिसिपेंट्स के रिएक्शंस कलेक्ट कर लिए जाते हैं कि जो हाउ डिड यू अप्रेज अ पर्टिकुलर ट्रेनिंग सेशन, हाउ डिड यू रेट द एक्सपर्टीज ऑफ द ट्रेनर एंड वेदर यू हैव learn something from this training. Simple reactions उनके check कर लिए जाते हैं. Then हम देखते हैं कि जी फिर transfer of learning जो है actual के जो मैंने learn किया उसको apply करते हैं job पे कि नहीं, ये तो बहुत ही कम होती है. So transfer of learning to the workplace is valued less frequently. अच्छा, हम देखते हैं क्यों ये HRD evaluation नहीं होती, why HRD evaluations are rare.
Well, conducting an HRD evaluation is not easy. It needs time, money, expertise. तो इसमें टाइम लगता है ना, लोगों के रिसोर्सेज लगते हैं, तो लोग फिर करते नहीं है. उनको लगता है कि ये बड़ा ही कह लें कि टाइम कंज्यूमिंग है. वो कहते हैं कि ये हम क्यों करें, ये तो हम करते ही वो चीज़ें जो बिल्कुल इफेक्टिव होती है, जो चीज़ अच्छी होती है हम वो करते हैं, जो चीज़ सही नहीं है हम वो करते ही नहीं है. अच्छा, इट इज़ डिफिकल्ट टू असेस द इम्पैक्ट ऑफ ट्रेनिंग. इम्पैक्ट ऑफ ट्रेनिंग को फाइंड आउट करना डिफिकल्ट है, बिकॉज how I would be able to say that this is because of this particular training. It may be जो organization की productivity है, या उसकी customer satisfaction है, या उसकी quality है, या उसकी on time product delivery. How we can say that it's because of this particular training? It may be because of certain other factors, economic factors की वजह से हो सकता है. हो सकता है market में demand ज़्यादा हो गई, हो सकता है market में labor supply में change आ गई, हो सकता है आपकी पॉलिसीज की वजह से ये चेंज आई है, हो सकता है आपने कोई सर्टिफिकेशन ली है उसकी वजह से चेंज आई है, हो सकता है आपके जो इंसेंटिव है, कंपनसेशन इंसेंटिव, वो इम्प्रूव है उसकी वजह से हुई है. किसी वजह से ये चीज़ हो सकती है. एंड इट्स वेरी डिफिकल्ट टू असेस द इफेक्ट ऑफ ट्रेनिंग ऑन ओवरऑल रिजल्ट्स. वेल, द थर्ड पॉइंट दैट वाई दीज एच आर डी इवेल्यूशंस आर नॉट कंडक्टेड इज दैट एच आर डी स्टाफ is afraid of criticism and program cuts if this evaluation results in that these programs are no more effective, that they are not able to produce results, they have failed to produce the desired results. So HRD staff is reluctant, they are afraid of conducting these HRD evaluation, because in this way they can face cut in HRD budget, or they altogether this HRD division may be cease to function. So because their actually employment is based upon this this continuous of these training continuous of training activities, so they may be afraid of conducting this training evaluation. In this way their jobs may be cut back, because this would be the first in particular critical time, this would be the first activity that would be curtailed. Now this was something that how often these HRD evaluations are conducted and why HRD evaluations are not conducted. So next we are to discuss evaluate. अच्छा, अब एक इसका ये भी है कि evaluation क्यों conduct नहीं होती, कि जो managers हैं HRD manager HRD staff, they take the plea that we are not going to evaluation of HRD program because for program that we have purchased from certain vendors, we have gone through this this evaluation at the time of purchase. So here managers believe that they fulfill their evaluation responsibility at the time of purchase. वो कहते हैं उस time जब purchase की थी उस वक्त हमने इसकी evaluation कर ली थी, so now there is no need for any further evaluation. So they actually believe that I bought it, therefore it is good, and since it is good, so there is no need to conduct any evaluation. So ye unki assumption hai, it may not be the true case. Well, as buyers we seem to be very much wise, bahut logical and rational buying karte hain, aur aksar ye hota hai ki hum bahut zyada paise de ke to bahut hi fazool cheez le aate hain. So it may be the case that organization this HRD department has purchased the any HRD program from a very famous vendor, but this is not up to the mark, this is not able to achieve its objectives, or its objectives achieve nahi ho raha. So how we would be able to know that whether this program is able to achieve its objectives or not? Simply to go for the evaluation of this HRD program intervention. ठीक है ना. सो ये सारे अजम्पशंस हैं हमारे खुद अपने मैनेजर्स के अजम्पशंस हैं कि जी बिकॉज आई हैव बॉट इट सो इट्स गुड, एंड बिकॉज इट्स गुड सो देर इज नो नीड टू गो फॉर इवेल्युएशन. सो हु वुड एक्चुअली इंश्योर दैट इट इज अप्रोप्रिएट, कौन उसको इंश्योर करेगा इफेक्टिव है, टाइमली है, एंड ट्रांसफरेबल टू द वर्क प्लेस, क्या ये इसकी लर्निंग को ट्रांसफर भी किया जा सके ऑर्गेनाइजेशन में या नहीं. सो दीज आर द क्वेश्चन दैट नीड टू बी आंसर्ड बाई फुल फ्लैज बाई अ पर्टिकुलर बाई अ डेडिकेटेड एक्टिविटी दैट इज
एचआरडी इवेल्युएशन। तो एचआरडी इवेल्युएशन का जो फुल फ्लेज एक फॉर्मल प्रोसेस है उसके थ्रू हमने इसे वेट कराना है। सिंपल ये नहीं कि आप कहते हैं कि जी बिकॉज आई हैव परचेज इट इट्स गुड एंड बिकॉज इट्स गुड सो देर इज नो नीड टू वैल्यूएशन। तो ये सिंपल क्लेम नहीं चलेंगे, हमने इसको शो कराना है विद कंक्रीट एविडेंस विद सॉलिड ऑन सॉलिड ग्राउंड दैट दिस प्रोग्राम इज वर्किंग, दिस इज एक्चुअली एबल टू अचीव इट्स ऑब्जेक्टिव्स। नेक्स्ट वी आर टू डिस्कस सर्टन मॉडल्स एंड फ्रेमवर्क्स ऑफ इवेल्युएशन। इवेल्युएशन के मॉडल्स हम फ्रेमवर्क्स यूज करेंगे डिस्कस करेंगे यहाँ पे। इसमें द मोस्ट इम्पॉर्टेंट इज फ्रेमवर्क दैट इज गिवन बाय डोनाल्ड किर्कपैट्रिक। किर्कपैट्रिक ने फ्रेमवर्क दिया और जो सबसे ज़्यादा यूज होता है। देन अ मॉडल गिवन बाय गैल्वन, दिस इज CIPP, कॉन्टेक्स्ट इनपुट परफॉर्मेंस और प्रोडक्ट, ये चीज़ है गैल्वन का मॉडल। देन वार का मॉडल है, इसे कायरो मॉडल कहते हैं। कॉन्टेक्स्ट इनपुट रिएक्शन एंड आउटकम्स, इसमें हम ये चीज़ें देखेंगे। और फोर्थ वन है ब्रिंकर ऑफ सिक्स स्टेजेस मॉडल, एंड दीज आर फोर मॉडल्स दैट वी आर टू डिस्कस हेयर इन टर्म्स ऑफ हाउ वी कैन गो फॉर इवेल्युएशन। सो स्टार्टिंग विद दिस किर्कपैट्रिक, सो हेयर इज किर्कपैट्रिक्स इवेल्युएशन फ्रेमवर्क। इट इज अ फोर लेवल फ्रेमवर्क टू इवेल्युएट ट्रेनिंग। It actually categorizes different factors on which we can assess any training program. और इसके levels हैं ये different. First level पे हम इसके reaction check करते हैं, second level पे हम इसकी learning check करते हैं। देखें जी there is reaction level 1, learning level 2, job behavior level 3 and level 4 पे हम उसके results check करते हैं। So what is this level 1 our reaction? So here we have to see that did the trainee like the program and feel it was valuable. So reaction mein simple hum dekhte hain ki ji jo participants gaye hain unhone training program attend kiya uske baad uske reaction kya feeling kya hai, kya wo kehte hain it was very interesting training, it was a useful training session, theek hai na, aur whether they are satisfied with this training session, how did they feel about this training session, तो उसके reaction है कि क्या वो उनके appraisal, overall appraisal क्या है इसके बारे में। Well, this information cannot indicate whether the program met its objectives beyond ensuring participant satisfaction. ये simple participant की satisfaction show करता है, ठीक है ना, ये नहीं करता कि जी इस program ने अपने objective achieve किए या नहीं। Well, why we are to go for this reaction measurement? हम इसको क्यों करें, reactions implies के हम क्यों मेयर करें, क्या ये बहुत important है हम सिर्फ उसकी satisfaction मेयर करें, ठीक है ना। It's important because the moment these participants are satisfied, they show positive reaction for any training program, there are chances that they would be transferring, they would be actually applying the knowledge or skills that they have learned through the training on the job. Ek ye cheez. Phir dusri ye ke ji if they are not satisfied, now their reactions are negative. They say that this is a wasteful session, it was not useful, we learned nothing from it, theek hai na, it was simply a boring sort of session. अगर इस किस्म की है उनके reactions, तो क्या होगा, simply next जो है ना participants, उनको ये discourage, वापस अपनी job पे जाएंगे, वहाँ कहेंगे ओहो ये तो बिल्कुल काम का नहीं था, इसमें तो जाना ही नहीं चाहिए, इसमें तो time ज़ाया होता, इसमें nothing, we could have learned nothing. तो इस किस्म की जब इनकी reaction है, so it would be actually determining the future participation from these from their colleagues. अब ये कोलीग्स को जाकर रिकमेंड करेंगे या उनको जाकर डिस्करेज करेंगे, तो इनके इस रिएक्शन की बेस पे जो नेक्स्ट एम्प्लॉयज हैं उनकी पार्टिसिपेशन डिपेंड करती है। सो इफ दे शो नेगेटिव रिएक्शन देन द नेक्स्ट एम्प्लॉयज वुड नॉट बी एक्सेप्टिंग दिस ट्रेनिंग सेशन, वो आएंगे नहीं। अगर उनको आपने फोर्सफुली भेजा, सिंपली दे वुड नॉट बी हैविंग एनी इंटरेस्ट विद इन दिस ट्रेनिंग सेशन। और इस इनके जो रिएक्शन की बेस पे इफ देयर रिएक्शन इज नेगेटिव,
they would be saying that I have learned nothing. Even if they have learned something, they would not be acknowledging it. वो अपनी लर्निंग को एक्नॉलेज ही नहीं करेंगे. जब एक्नॉलेज नहीं करेंगे सो देर इज नो क्वेश्चन ऑफ ऑफ द ट्रांसफर ऑफ ट्रेनिंग. फिर वो ट्रांसफर भी नहीं करेंगे वहां पे अपनी जॉब पे जाके वो चीजें जाके ये लोग करेंगे भी नहीं. वेल हाउ वी कैन मेजर दिस रिएक्शन? इट कैन बी मेजर थ्रू क्वेश्चनेयर कर सकते हैं हम या सर्वे कर सकते हैं. एंड हेयर इमीडिएट फीडबैक इज बेटर. तो इसमें आपने क्या करना है, रिएक्शन चूंकि मेजर करना है तो जैसे ही ये सेशन कंप्लीट हो उसके फौरन बाद रिएक्शंस मेजर कर लें. ठीक है, जितना टाइम स्पेंड होगा, जितना टाइम लैप्स होगा उतना ज्यादा उनके रिएक्शन आप इनएक्यूरेटली जज कर सकेंगे. नाउ वी हैव टू सी दिस सेकंड लेवल. हेयर वी हैव टू चेक द लर्निंग ऑफ पार्टिसिपेंट्स. सो द क्वेश्चन इज दे डिड द ट्रेनीज लर्न व्हाट द एचआरडी ऑब्जेक्टिव सेट दे शुड लर्न. तो जो एचआरडी के ऑब्जेक्टिव, एचआरडी प्रोग्राम के जो ऑब्जेक्टिव हमने सेट किए, दीज एम्प्लॉयज आर टू लर्न द सेलिंग स्किल्स. सो टू हाउ मच एक्सटेंट दे हैव लर्नड दीज सेलिंग स्किल्स. ठीक है ना, द पार्टिसिपेंट्स एट द एंड ऑफ सेशन वुड बी एबल टू यूज नेगोशिएशन स्किल. तो कितने उनको नेगोशिएशन स्किल्स कितनी उन्होंने सीखे हैं, ये इसकी सेकंड लेवल लर्निंग है. वेल दिस इज इम्पोर्टेंट टू असेस लर्निंग बिकॉज अनटिल अनलेस दे लर्न समथिंग दे वोंट बी एबल टू अप्लाई इट ऑन द जॉब. तो आपने एक्चुअल उसकी लर्निंग इंपॉर्टेंट है, उसे आपने मेजर करने बिकॉज दिस इज द वे वेयर यू कैन शो दैट we are able to achieve our objectives because now they are able to use are able to apply the skill that they have actually gone through. jiske liye unko train kiya gaya hai wo cheeze wo kar sakte hain ki nahi kar sakte. theek hai, learning ke base pe aapne measure karna hai ki ji they have learned so it's successful. uske objective simply yehi hai ki at the end of the session you could bargain or you could negotiate a particular contract with the third party. तो आप जब सिखा देते हैं लर्निंग हो जाती है, सो सिंपली वी कैन बी ऑन अ सेफर एंड दैट दीज एम्प्लॉयज हैव लर्नड व्हाट दे हैव बीन ट्रेन्ड फॉर. तो ये क्या थी सेकंड स्टेज लर्निंग की. इसको हम कैसे मेजर कर सकते हैं, इट मे बी मेजर थ्रू टेस्ट और क्विज और परफॉर्मेंस सिमुलेशंस. तो ये इसके लिए हम टेस्ट ले सकते हैं या क्विज ले सकते हैं या परफॉर्मेंस सिमुलेशंस हम इसकी चेक कर सकते हैं. ये सिमुलेशंस हमने वो ट्रेनिंग में जो चेक जो पढ़ी थी, ट्रेनिंग मेथड एक सिमुलेशन पढ़ा था, तो उस जगह पे बिठा के तो उसको चीज करवा के देख लें कि वेदर दे आर एबल टू शो द डिजायर्ड लेवल परफॉर्मेंस और नॉट. थर्ड लेवल इज जॉब बिहेवियर. तो जॉब बिहेवियर दिस इज एक्चुअली ट्रांसफर ऑफ ट्रेनिंग. सेकेंड लेवल पे उसकी सिर्फ हम लर्निंग चेक कर रहे हैं वेदर दे हैव लर्न द मटेरियल और लर्न द स्किल और नॉलेज और नॉट. थर्ड लेवल पे हम चेक कर रहे हैं डज द ट्रेनी यूज व्हाट वाज लर्न इन ट्रेनिंग बैक ऑन द जॉब. तो जो उसने ट्रेनिंग रूम में सीखा है क्या वो जॉब पे जाके वही चीज कर रहा है कि नहीं कर रहा है. उसने हमने उसे सिखाई कस्टमर सेटिस्फेक्शन, हाउ टू गेट अ पर्टिकुलर कस्टमर सेटिस्फाइड. सो उससे हमने डिफरेंट उसमें मॉडल डिफरेंट टेक्निक्स सिखाई हैं कस्टमर्स को सेटिस्फाई करने के. सो वी हैव टू सी वेदर दिस पर्सन इज गोइंग टू अप्लाई द सेम टेक्निक्स ऑन द जॉब आर नॉट. सो ये क्या है, एक्चुअली ट्रांसफर ऑफ ट्रेनिंग है. इसे हम जॉब बिहेवियर कहते हैं कि उसका एक्चुअल जॉब बिहेवियर कैसा है, जॉब पे जाके उसका बिहेवियर चेंज हुआ या वैसे का वैसा ही है. सो इट कैन बी मेजर थ्रू क्वेश्चनेयर्स, ओपन क्वेश्चनेयर्स के थ्रू हम मेजर कर सकते हैं. बिहेवियरल चेकलिस्ट हम चेक कर सकते हैं कि उसको डिफरेंट बिहेवियर उसके कैसे हैं, ऑब्जर्व करके उसके बिहेवियर देखे कितने बिहेवियर एक टाइम में वो डिस्प्ले करता है, एग्जिबिट करता है. वी मे गो फॉर द ऑब्जर्वेशन ऑफ ट्रेनीज ऑन द जॉब बिहेवियर. उसके ऑन द जॉब बिहेवियर को ऑब्जर्व करें, परफॉर्मेंस अप्रेजल देखें और ऑर्गेनाइजेशनल रिकॉर्ड से भी हम उसका जॉब बिहेवियर चेक कर सकते हैं. वेल ऑर्गेनाइजेशनल रिकॉर्ड या परफॉर्मेंस अप्रेजल की इन सारे मेथड्स के अपनी अपनी एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस हैं, ये भी हम डिस्कस करेंगे. पर्टिकुलरली इट्स इंपॉर्टेंट दैट रिएक्शन यू आर गोइंग टू मेजर इवन रिएक्शन लर्निंग जॉब बिहेवियर यू आर टू सेलेक्ट अप्रोप्रिएट मेथड. इसमें डिफरेंट हमारे पास पॉसिबिलिटीज हैं फॉर ईच टाइप ऑफ फॉर ईच लेवल वी हैव डिफरेंट ऑप्शन. सो वी आर टू सेलेक्ट दीज ऑप्शन बेस्ड अपॉन द डिजायर्ड बिहेवियर एटीट्यूड आर ओपिनियन आर समथिंग दैट वी आर गोइंग टू मेजर.
सो वी हैव टू सिलेक्ट दिस अवेलेबल मेजर्स. देखें इसमें हमारे पास क्वेश्चनेयर है, क्वेश्चनेयर ऑप्शन है, बिहेवियरल चेकलिस्ट ऑप्शन है, ऑब्जर्वेशन है, परफॉर्मेंस अप्रेजल है और ऑर्गेनाइजेशन रिकॉर्ड है. डिफरेंट हमारे पास ऑप्शन, तो हमने रेलेवेंट चीज चेक करनी है, इररेलेवेंट हमने चेक नहीं करनी. फोर्थ लेवल है जी रिजल्ट्स. सो एट दिस लेवल वी आर टू सी दैट whether this transfer of learning has resulted in the improvement of results for overall organization. So has the training or HRD effort improved the organization's effectiveness. So organization ki effectiveness is HRD effort se improve hui hai ki nahi hui. So this level is the bottom line of evaluation and it is the most challenging level to assess. Theek hai na. और ये क्यों है जी चैलेंजिंग है, हमने कहा ये बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग है. इट्स डिफिकल्ट टू असेस बिकॉज वी हैव सेड इन सम ऑफ प्रीवियस स्लाइड्स दैट द चेंज इन बिहेवियर आर इम्प्रूवमेंट इन टर्म्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन रिकॉर्ड्स मे बी बिकॉज ऑफ सर्टन अदर फैक्टर्स. तो इसमें ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर रोल प्ले कर सकता है, वो आपने चेंज किया है. ऑर्गेनाइजेशन रिपोर्टिंग रिलेशनशिप्स आपने चेंज किया है. ऑर्गेनाइजेशन की टेक्नोलॉजी इम्प्रूव हुई है, आपने कोई नया इंसेंटिव सिस्टम आप ले आए, पॉलिसीज आपकी चेंज हुई हैं, कोई भी ऐसी चेंज आई है तो उसकी वजह से आपकी जो रिजल्ट्स इम्प्रूव हो सकते हैं. इट्स सो वी आर नॉट सर्टन दैट वेदर इट्स बिकॉज ऑफ दिस ट्रेनिंग सेशन आर इट इज बिकॉज ऑफ समथिंग एल्स. वेल दीज रिजल्ट्स फोर लेवल, फोर्थ जो लेवल है रिजल्ट का, इसको हम कैसे मेजर कर सकते हैं. थ्रू organizational records or efficiency ratios, because this is to be measured at organizational level, so it can be measured through organizational records. Uske production ke record kaise hai, previous year se zyada hui hai nahi, uske profitability previous year se, uske different ratios hum check kar sakte hain, efficiency check kar sakte hain, different cheeze hum check kar sakte hain in order to assess these results at the fourth level. So here we can say that outcomes for this model, Kirkpatrick model, outcomes can and should be collected in an orderly manner. तो आपने वो level 1, इस तरह 1, 2, 3, 4 से आना है, यूं इस तरह इस order में आना है. And the hierarchical nature suggests that higher level outcomes should not be measured unless positive changes occur in lower level outcomes. तो यहाँ पे जब तक इधर पॉजिटिव आउटकम्स नहीं है ना, तो आप फर्दर ना मेयर करें. जब तक सेकंड लेवल पॉजिटिव आउटकम्स नहीं है तो आप थर्ड लेवल में, जब तक थर्ड लेवल पे नहीं है तो फोर्थ लेवल ना मेयर करें. बिकॉज देखें अंटिल अनलेस दीज एम्प्लॉयज आर नॉट सेटिस्फाइड, ये जब तक इनके रिएक्शन ठीक नहीं है, ठीक है ना, तो इनकी लर्निंग नहीं होगी. ठीक है, अगर उन्हें कुछ लर्न किया भी है ना, वो उस चीज को फील ही नहीं करेंगे. ठीक है ना, वो इस चीज को एक्सेप्ट ही नहीं करते, वी हैव लर्न समथिंग. जब तक यहाँ पे चीज पॉजिटिव नहीं है, यहाँ पे लर्निंग होगी, और यहाँ पे अगर पॉजिटिव नहीं है तो उसकी ट्रांसफर नहीं होगी. जब तक ट्रांसफर ऑफ लर्निंग नहीं होगी तो उसके ऑर्गेनाइजेशनल रिजल्ट्स इंप्रूव नहीं होगी. सो दिस हायरार्किकल नेचर ऑफ लेवल सजेस्ट्स दैट हायर लेवल आउटकम्स शुड नॉट बी मेजर्ड अंटिल पॉजिटिव चेंजेस अकर इन लोअर लेवल आउटकम्स. तो जब तक बैक स्टेजेस पे पॉजिटिव चेंजेस नहीं होंगे तो हम लास्ट स्टेज पे पॉजिटिव आउटकम नहीं एक्सपेक्ट कर सकते. वेल दिस फ्रेमवर्क इंप्लाइज दैट चेंजेस एट अ हायर लेवल आर मोर बेनिफिशियल देन चेंजेस एट लोअर लेवल. तो अब क्या है, फर्स्ट लेवल पे अगर पॉजिटिव है तो इसका ऑर्गेनाइजेशन कोई बेनिफिट नहीं है. ठीक है ना, रिएक्शन अगर उसके पॉजिटिव है तो ऑर्गेनाइजेशन के लिए कोई इसका यूज नहीं है. और उसके लिए ऑर्गेनाइजेशन क्या चीज यूजफुल है, इफ एम्प्लाइज आर एबल टू लर्न. फिर एम्प्लाइज लर्न करते हैं तो इट्स यूजफुल फॉर ऑर्गेनाइजेशन, बट इट्स नॉट सो मच बेनिफिशियल एज व्हेन दे वुड बी अप्लाइंग इट ऑन द जॉब. तो ये जो ट्रांसफर लर्निंग है वो और ज्यादा इंपॉर्टेंट है ऑर्गेनाइजेशन के लिए. और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, उसके रिजल्ट्स, ऑर्गेनाइजेशनल जो रिकॉर्ड्स की इंप्रूवमेंट है, ऑर्गेनाइजेशन प्रॉफिटेबिलिटी की इंप्रूवमेंट है, वो इस ऑर्गेनाइजेशन के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है. ये हमने देखा जी किर्कपैट्रिक मॉडल. अब हम देखते हैं इसके क्रिटिसिज्म क्या है जी. वेल साइंटिस्ट आर थ्योरिस्ट अज्यूम दैट इट फोकसेस ओनली ऑन पोस्ट ट्रेनिंग एस्पेक्ट्स एंड इट डजंट फोकस ऑन ट्रेनिंग प्रोसेस.
तो ये रिएक्शन से स्टार्ट करता है, उसके बाद लर्निंग, उसके बाद ट्रांसफर ट्रेनिंग और उसके बाद रिजल्ट्स। ये कहीं पे भी अज्यूम नहीं करता, उसको फोकस ही नहीं करता जो एक्चुअल ट्रेनिंग प्रोसेस है। ट्रेनिंग प्रोसेस को इसने नहीं असेस किया, इसको सिंपल उसके पोस्ट ट्रेनिंग आफ्टर ईच एंड एवरीथिंग हैज हैपेंड नाउ दिस फ्रेमवर्क इज इन एक्शन, ठीक है ना। अच्छा, वेल दिस मॉडल डजंट टेक इनटू अकाउंट द पर्पस ऑफ एवेल्युएशन, तो इसने उसका जो ऑब्जेक्टिव्स है उसे कहीं पे कंसीडर ही नहीं किया, ठीक है ना। जबकि हम इफेक्टिव टेस्ट में क्या कहा कि इट शुड बी, इट्स अ रिलेटिव टर्म एंड इट शुड बी मेजर ओनली इन टर्म्स ऑफ इट्स इंटेंडेड पर्पस। वेल दिस मॉडल डजंट ट्रीट इंटर स्टेज इंप्रूवमेंट्स, ये इंटर स्टेज इंप्रूवमेंट्स को नहीं शो करता, ये कैसे हैं, क्यों हैं। वेल इट मे बी बेटर टेकन एज एज अ टैक्सोनॉमी ऑफ आउटकम्स, तो कुछ थ्योरीज ये कहते हैं कि इसको सिंपल हम कैटेगराइज कर सकते हैं, ये जी रिएक्शन है, ठीक है ना, ये इसके लर्निंग है, ये ट्रांसफर ऑफ ट्रेनिंग है एंड फाइनली दिस इज रिजल्ट्स, को हम कहते हैं सिंपली क्लासिफाई कर सकते हैं। वेल इट डजंट स्पेसिफाई असेसमेंट टेक्निक्स फॉर लर्निंग एट ईच स्टेज, इट फेल्स टू स्पेसिफाई दैट विद विच टेक्निक वी आर टू असेस, रिएक्शन कैसे करने हमने असेस, हमने लर्निंग कैसे असेस करनी है, हमने उसके जॉब बिहेवियर कैसे असेस, रिजल्ट कैसे, ये नहीं शो करता कि कैसे हमने असेस करते हैं करने हैं। वेल वैलिडिटी ऑफ अजम्पशंस इम्प्लाइड बाय द फ्रेमवर्क इज क्वेश्चन्ड, इट मे बी क्वेश्चन्ड वैलिडिटी ऑफ दिस फ्रेमवर्क, ये क्या अज्यूम करता है, आउटकम्स एट हायर लेवल अज्यूम्स अचीवमेंट ऑफ आउटकम्स एट लोअर लेवल, ठीक है ना। अगर यहाँ पे अचीवमेंट हुई है ट्रांसफर ऑफ लर्निंग को, तो ये अज्यूम करता है कि यहाँ भी अचीवमेंट हुई है, अगर ये लर्निंग हुई है तो ये अज्यूम करता है कि यहाँ भी अचीवमेंट ऑफ ऑब्जेक्टिव्स हुई है। सो हायर लेवल के जो अचीवमेंट ऑफ ऑब्जेक्टिव, वो अज्यूम करते हैं कि दिस पर्टिकुलर पार्टिसिपेंट हैज अचीव्ड इट्स ऑब्जेक्टिव्स एट सम प्रीवियस स्टेज, ये क्वेश्चनेबल है। अच्छा, किर्कपैट्रिक के रिस्पॉन्स क्या है इन अगेंस्ट दिस क्रिटिसिज्म, ही सेड दैट ही नेवर कॉल्ड दिस फ्रेमवर्क एज अ मॉडल, वो कहता है कि मैंने जो इसे फ्रेमवर्क कहा है, मॉडल तो नहीं कहा, और ही सेज दैट व्हाटएवर यू कॉल इट टैक्सोनॉमी आर समथिंग एल्स स्टिल इट हैज टू क्लेरिफाई द मीनिंग ऑफ एवोल्यूशन इन वेरी सिंपल वर्ड्स, मीनिंग ऑफ एवोल्यूशन क्लियर करता है और लोगों को इन प्लेन वर्ड सिखाता है, समझाता है कि हाउ वी कैन गो फॉर एवेल्युएशन ऑफ एनी एचआरडी इंटरवेंशन। दिस वाज समथिंग अबाउट किर्कपैट्रिक फ्रेमवर्क और उसका क्रिटिसिज्म। अब हम देख रहे हैं इसकी कुछ सर्टन थ्योरिस्ट ने इसकी मॉडिफिकेशंस भी ऑफर की हुई हैं। वेल दिस मॉडल कैन बी एक्सपेंडेड एट द रिएक्शन लेवल, रिएक्शन लेवल में हम कैसे एक्सपेंड करें, इन ऑर्डर टू काउंट पार्टिसिपेंट्स रिएक्शन टू ट्रेनिंग मेथड्स एंड एफिशिएंसी। सो हम इसमें ये भी करें कि वॉज द ट्रेनिंग मेथड एफिशिएंट, ठीक है ना, ये हम ये पूछ लें। वेल वी कैन गो फॉर द डिस्टिंग्विशिंग बिटवीन कॉग्निटिव एंड अफेक्टिव रिएक्शंस, रिएक्शंस जो है ना इसको कहते हैं इस तरह अलग, कॉग्निटिव में कर लें और अफेक्टिव में इसे डिस्ट्रीब्यूट कर दें। वेल वी कैन सप्लिट द रिएक्शन लेवल टू इंक्लूड असेसिंग पार्टिसिपेंट्स परसेप्शन ऑफ एंजॉयमेंट यूजफुलनेस एंड डिफिकल्टी ऑफ द प्रोग्राम, और ये क्या आप सुजेशन कहती है कि इसकी जो रिएक्शन है इसे हम इस तरह कर दें कि एक कैटेगरी उसके एंजॉयमेंट, एक उसके यूजफुलनेस हम बना लें और तीसरी हम इसकी डिफिकल्टी बना लें। फोर्थ पॉइंट इज दैट वी कैन ऐड अ फिफ्थ लेवल टू एड्रेस ऑर्गेनाइजेशंस रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, उसकी रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट हम एड्रेस कर सकते हैं। एडिंग अ फिफ्थ लेवल टू एड्रेस सोसाइटल कंट्रीब्यूशन एंड आउटकम्स ऑफ एचआरडी प्रोग्राम, इसकी सोसाइटल कंट्रीब्यूशन हम चेक कर सकते हैं फर्दर फिफ्थ लेवल पे। वेल दिस वॉज सम सुजेशंस इन ऑर्डर टू मॉडिफाई आर इम्प्रूव दिस किर्कपैट्रिक फोर लेवल फ्रेमवर्क। नेक्स्ट हमारा मॉडल है जी CIPP मॉडल। सो हेयर दिस रेफर्स कॉन्टेक्स्ट इनपुट प्रोसेस एंड प्रोडक्ट मॉडल। वेल हेयर वी सी दैट इवेल्यूशन थ्रू दिस मॉडल फोकसेस ऑन मेजरिंग द कॉन्टेक्स्ट ऑफ ट्रेनिंग, तो इसमें क्या चीज इंपॉर्टेंट होगी, उस ट्रेनिंग का कॉन्टेक्स्ट क्या है, क्या नीड एनालिसिस हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है, उसका कॉन्टेक्स्ट उस ट्रेनिंग का। इनपुट्स ऑफ ट्रेनिंग, ट्रेनिंग की इनपुट्स क्या थी, यहाँ पे रिसोर्सेज और शेड्यूल्स देखेंगे वो क्या थे कि नहीं थे। देन इट फोकसेस ऑन मेजरिंग द प्रोसेस ऑफ कंडक्टिंग ट्रेनिंग, उसका प्रोसेस ये करता है अज्यूम, इस पे फॉर प्रोसेस किस लिए हम अज्यूम करते हैं,
फॉर फीडबैक, टू हैव फीडबैक फॉर इम्प्लीमेंटर्स, कि जिन्होंने इम्प्लीमेंट करना है उसके लिए फीडबैक भी तो इम्पोर्टेंट है. तो वह देखते हैं कि हो दिस प्रोसेस इज एक्चुअली एग्जीक्यूटेड इन ऑर्डर टू कंडक्ट दिस पर्टिकुलर ट्रेनिंग प्रोग्राम. तो उसमें से उस प्रोसेस को स्टडी करके, वैल्यूट करके, तो उसमें से जो फीडबैक है वो दी जाती है इम्प्लीमेंटर्स या ट्रेनर्स को. फाइनल इसकी मेजरमेंट है जी ऑन द प्रोडक्ट आर आउटकम ऑफ ट्रेनिंग, ठीक है ना. तो इसमें क्या है, सक्सेस इन मीटिंग ऑब्जेक्टिव. सो दिस इज मॉडिफिकेशन, दिस इज अ न्यू मॉडल दैट टेक्स इन टू अकाउंट सम ऑफ द प्रीवियस स्टेजेस. नीड एनालिसिस भी इसने कहा, इसने रिसोर्सेज भी कहे हैं, ठीक है ना. फिर इसने एक्चुअल प्रोसेस को भी इसको टेक इन टू अकाउंट किया है, फिर उसकी एक्चुअल प्रोडक्ट को. सो वी कैन से दैट दिस इज अ रिच मॉडल एंड इट कैन ऑल्सो बी यूज इन ऑर्डर टू एवेल्यूएट सर्टन एच आर डी प्रोग्राम्स. नेक्स्ट मॉडल हमारे पास है जी सी आई आर ओ मॉडल गिवन बाई वार. सो दिस मॉडल एक्चुअली शोज अ कॉन्टेक्स्ट इनपुट रिएक्शन एंड आउटकम मॉडल. तो इसमें क्या है जी, द कॉन्टेक्स्ट इनपुट एंड प्रोडक्ट एवेल्यूशन सेम एज सी आई पी पी मॉडल, ठीक है. इट एम्फेसाइज़ फर्दर, इसमें क्या है, इट एम्फेसाइज़ द ट्रेनिंग रिएक्शन टू इम्प्रूव द ट्रेनिंग प्रोग्राम. इसमें जो हमने सी आई पी पी मॉडल देखा तो उससे हट के सिर्फ रिएक्शन को इसने काउंट किया है, बाकी सारी चीजें तकरीबन वही हैं. सो दिस इज अनदर मॉडल सी आई आर ओ मॉडल. सो इट इज एज इट इज सिमिलर टू द सी आई पी पी मॉडल एक्सेप्ट इट ऑल्सो टेक्स इन टू अकाउंट द रिएक्शन ऑफ ट्रेनिज टू इम्प्रूव द ट्रेनिंग प्रोग्राम. नेक्स्ट मॉडल ब्रिंकरहॉफ सिक्स स्टेजेस मॉडल. वेल दिस मॉडल सुजेस्ट अ साइकिल ऑफ ओवरलैपिंग स्टेप्स. इसमें सिक्स स्टेजेस हैं, दीज आर ओवरलैपिंग स्टेजेस, ओवरलैपिंग स्टेप्स. इसमें इंपॉर्टेंट क्या चीज है कि विद प्रॉब्लम आइडेंटिफाइड इन वन स्टेप पॉसिबली कास्ड बाई थिंग्स अकरिंग इन प्रीवियस स्टेप्स. तो जो ये सेकेंड स्टेप के जो प्रॉब्लम्स हैं, हो सकता है ये यहाँ से इमर्ज हुए हों, और जो इधर प्रॉब्लम्स हैं हो सकता है वो यहाँ से निकले हों, ठीक है ना. तो प्रॉब्लम्स क्या हैं, प्रीवियस स्टेजेस से उससे रिलेटेड होते हैं. अच्छा, इसकी डिफरेंट स्टेजेस क्या है, ये गोल सेटिंग है, व्हाट इज द नीड. इसमें हम देखते हैं कि पहले नीड क्या है, प्रोग्राम डिज़ाइन हम देखेंगे, व्हाट विल वर्क टू मीट द नीड, हाउ टू डिज़ाइन द ऑब्जेक्टिव. जैसे हमने डिस्कस की ना सारा डिज़ाइन ऑफ एच आर डी प्रोग्राम, तो ये है कि व्हाट विल वर्क टू मीट द नीड, वो हम देख के सिलेक्ट करेंगे, डिज़ाइन सेलेक्ट करेंगे. देन प्रोग्राम इम्प्लीमेंटेशन, इज इट वर्किंग. तो एक्चुअल जब इम्प्लीमेंटेशन करें तो हम उस वक्त चेक करेंगे इज इट वर्किंग विद द फोकस ऑन द इम्प्लीमेंटेशन ऑन द प्रोग्राम. जो प्रोग्राम की इम्प्लीमेंटेशन हम देखेंगे. देन वी हैव टू टेक सर्टन इमीजिएट आउटकम्स, ठीक है ना. अब देखें सारी जो चीज़ें हैं वो एक दूसरे का रिलेटेड है, इंटर रिलेटेड है, एक दूसरे को लीड कर रही हैं. फोर्स में इमीजिएट आउटकम्स, और इसमें वी वुड सी डिड पार्टिसिपेंट्स लर्न. इमीजिएट आउटकम क्या है, उसकी लर्निंग. फिर इंटरमीडिएट आर यूजेज आउटकम्स क्या है, आर द पार्टिसिपेंट्स यूजिंग व्हाट दे लर्न. तो ये क्या उसकी ट्रांसफर ऑफ ट्रेनिंग होगी. और सिक्स है जी इम्पैक्ट्स एंड वर्थ. सो डिड इट मेक वर्थ वाइल डिफरेंस टू द ऑर्गेनाइजेशन. तो ये वो क्या हो गया, रिजल्ट्स का लेवल हो गया. तो एक्चुअली ये जो ब्रिंकरहॉफ मॉडल है, ये उसकी टीएनए मॉडल को भी, उसके डिज़ाइन और उसकी इम्प्लीमेंटेशन को भी लिया था. सो इट शोज दैट इट्स एन ऑनगोइंग एक्टिविटी, वैल्यूएशन इज एन ऑनगोइंग एक्टिविटी. इट शुड नॉट बी टेकन एज अ सेपरेट एक्टिविटी देन दिस एचआरडी एन एचआरडी इंटरवेंशन. कि हमने ये नहीं करना एचआरडी इंटरवेंशन, एचआरडी प्रोग्राम हमने रन कर लिया उसके बाद हमें वैल्यूएशन, वैल्यूएशन उसके साथ साथ चलनी चाहिए, ये मॉडल ये शो कर रहा है. These were the four different models that we have discussed here. Here we are going to compare evaluation frameworks. So we see that all evaluation frameworks incorporate Kirkpatrick's level of evaluation in one way or the other. वो किसी न किसी तरीके से जो four models हैं वो अपने हर model में वो आ रहे हैं. कहीं पर भी कोई ऐसा model नहीं है जिसमें कोई Kirkpatrick की stage ना आई हो. Well, the most notable extension beyond Kirkpatrick's ideas is the impact of HRD programs on constituencies outside the organization. वो कुछ ऐसी suggestions हैं
कि किसी भी प्रोग्राम को वैल्यूड करने के लिए ये भी देखा जाए कि जो आउटसाइड ऑर्गेनाइजेशन है उसके ऊपर क्या इफेक्ट है, जो इमीडिएट कम्युनिटी है या कोई दूसरी चीज उनके ऊपर क्या इफेक्ट है. दिस कैन बी एक्चुअली thought are considered by a person or by HRD department who is concerned with its corporate philanthropy or social responsibility of the organization. तो अगर उसकी social responsibility को वो important consider करते हैं फिर तो वो इस चीज़ को assess करेंगे. otherwise अगर उनके नज़दीक corporate की social responsibility important नहीं है फिर वो इस level को भी assess नहीं करेंगे. Well, we see that some models differ in terms of bringing earlier phases of training process. कुछ किस तरह different है कि उसने कुछ models से earlier phases को उसमें ले हैं, जैसे goal setting, design and implementation of HRD programs introduced by Brinkerhoff. तो इसने क्या किया, Brinkerhoff ने क्या किया, जो Kirkpatrick की stages थी उसके साथ ही उसने जो उसकी assessment की, उसकी डिज़ाइन की और उसकी इम्प्लीमेंटेशन की, उसको साथ मिला दिया. तो ये क्या इसकी एक्सटेंशन होगी इन बैकवर्ड डायरेक्शन. देन वी सी दैट डिस्पाइट ऑल क्रिटिसिज्म Kirkpatrick's अप्रोच रिमेंस अ यूजफुल वे टू कैटेगराइज अ क्राइटेरिया दैट एन HRD प्रोग्राम मस्ट सेटिस्फाई. तो स्टिल इट्स अ मोस्ट यूज्ड अप्रोच. Kirkpatrick की सबसे ज़्यादा यूज होती है और ये कैटेगराइज करता है क्राइटेरिया दैट एन HRD प्रोग्राम मस्ट सेटिस्फाई. ये दिखाता है कि HRD प्रोग्राम को क्या चीज करनी चाहिए, ये उस क्राइटेरिया को कले के सारा कवर करता है, उसको कैटेगराइज करता था. वेल एट द एंड वी आर टू हियर वी हैव कंप्लीटेड विद दिस लेक्चर. नाउ वी आर टू गिव यू द समरी ऑफ दिस लेक्चर 28. हियर वी हैव डिस्कस पे ऑफ ऑफ ट्रेनिंग. Then we have discussed why do HRD programs fail to add value. Then we have discussed HRD process model. Then we have also discussed the effectiveness of any program or effectiveness of HRD program. Then we have defined what is HRD evaluation. हमने कहा it's a systematic collection of judgmental and descriptive information in order to facilitate decision making in terms of HRD interventions. कि उसकी आपने assessment कैसे करनी है, उसकी value कैसे हमने measure करना है और उसकी modification हमने कैसे करनी है. Then we have discussed certain purposes of evaluation, HRD evaluation. Then we discuss models and frameworks of evaluation. यहाँ पे हमने चार models पढ़े. Then at the end we have had a comparison of different evaluation frameworks. This was the summary of lecture 28. Here is a reference book that I have used for this lecture, Human Resource Development Foundation Framework and Application. Well, this was all about lecture 28. Well, thank you very much.